नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप कुमार। आप देख रहे हैं टेक्निकल गियर। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं बोया के वायर्ड जो है माइक को। सबसे सस्ता, सबसे टिकाऊ और सबसे अच्छा कंडेंसर माइक जो बोया का आपको 1000 रुपये के अंदर जो है फ्लिपकार्ट या अन्य ऑफिशियल वेबसाइट से मिल जाएगा। सबसे बेस्ट ये माइक है, सबसे बेस्ट कंडेंसर माइक है। अगर आप माइक खरीदना चाहते हैं किसी ऑडियो रिकॉर्डिंग के लिए या किसी वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए, तो सबसे सस्ता जो है माइक आपको बोया का मिलेगा। ये जैसे कि पैक्ड है, फ्लिपकार्ट से जो ऑर्डर किया है और इसको मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। दोस्तों ये माइक जो आपके सामने रखा है वीडियो के अंदर, ये काफ़ी कॉस्टली होता है। अगर आप इसको एफर्ट नहीं कर सकते तो सबसे सस्ता माइक आपको 950 से लेकर 1000 रुपये तक बोया का मिलेगा। वही सबसे ज़बरदस्त है। अगर आप मंगाना चाहते हैं तो इसी माइक को मंगाइएगा। वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगा। अन्य किसी माइक को जो आप मत मंगाइए, क्योंकि वो माइक बेकार होंगे, ऑडियो आपका बेकार आएगा। चलिए इसको अनबॉक्सिंग करता हूँ, देखते हैं कि आखिर माइक के अंदर हमें क्या क्या मिला है, क्योंकि मैंने भी अभी तक इसे ओपन नहीं किया है। ऑर्डर करने के बाद जो मैं आपके सामने ओपन कर रहा हूँ इसको। ये स्पेशली कहीं बाहर ऑडियो रिकॉर्ड करना तो उसके लिए काफ़ी ज़बरदस्त है। सभी प्रकार के माइक जो है मेरे पास है। मैं इस माइक को अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ, सभी माइक टेस्टिंग कर सकें। इस माइक को वैसे मैंने टेस्टिंग किया था, किसी दोस्त के पास काफ़ी अच्छा है तो भी मैंने ऑर्डर किया था। चलिए इसके अंदर काफ़ी अच्छी पैकिंग के अंदर ये मिला है। ये यूज़र मैनुअल भी मिला है, लेकिन यूज़र मैनुअल जैसे कि आप पढ़ सकते हैं, कुछ पढ़ना हो, लेकिन आपको अंडरस्टैंडिंग नहीं आएगा। तो मैं बता देता हूँ कि आपको कैसे देखना है हर चीज़ को। तो ये जो माइक है अभी बाहर निकाल रहा हूँ मैं, ये काफ़ी अच्छी, सबसे बड़ी कमाल की बात ये है कि इसके अंदर जो वायर मिली है काफ़ी ज़बरदस्त, काफ़ी लॉन्ग मिली है। इसको साइड में रखता हूँ, 1 मिनट साथ में देखते हैं क्या मिला हमें। और हमें जो साथ में मिला है ये 3 पिन कनेक्टर भी मिला है साथ के अंदर, और एक इसके अंदर जो सेल मिला है। और देखते हैं ये जो क्लिप है माइक की, ये जो विंड प्रोटेक्शन मिला है, और ये जो 3 पिन वाला सिस्टम मिला है, इसके अंदर आप लगा सकते हैं, 3 पिन का एंजॉय कर सकते हैं। और साथ में जो मेरे को मिला है इसके अंदर दोस्तों कंडेंसर माइक है, तो इसके अंदर छोटा सेल यूज़ होगा, और ये भी काफ़ी अच्छी बात है। चलिए इसको सेट करते हैं। आपके सामने ही सेट करता हूँ कि आखिर इसको सेट करने के लिए सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि गाइज काफ़ी अच्छी जो और काफ़ी लंबी जो इसमें वायर दी गई है, काफ़ी परेशान कर सकती है इतनी लंबी वायर। चलिए सबसे पहले देखते हैं कि इसके अंदर सेल कैसे डाला जाएगा। और सेल डालने के लिए मैं आपको बता देता हूँ, तो जैसे विंड कवर लगाना हो तो विंड कवर तो आप ऐसे लगा सकते हैं इसके अंदर। सबसे पहले आप क्लिप यूज़ कीजिए, क्लिप लगाने के बाद ये विंड कवर डालिए। और ये जो है क्लिप मैं लगा चुका हूँ, और अभी मैंने इसमें अंदर विंड कवर डाल देता हूँ। मैं डल जा, ये विंड कवर डल चुका है। विंड कवर से क्या होता है कि दोस्तों हवा तेज़ चल रही हो तो आपकी जो हवा की आवाज़ आती है ना, सूसू, वो माइक के अंदर नहीं आती है। और ये अच्छी ज़बरदस्त बात है माइक की, ये आपको हवा वगैरह जो नहीं मिलने को मिलेगी। चलिए अब मैं इसको थोड़ा इतना ओपन कर लेता हूँ। काफ़ी लंबी जो वायर दी गई है इसके अंदर, और इसके अंदर सेल भी डाल लेते हैं। जब इसका बैटरी कैपेसिटी लगभग अगर आप सेल यूज़ के अंदर डाल देंगे, लगभग महीना 2 महीना सेल ज़रूर चलेगा। और ये सेल ज़्यादा कोई कॉस्टली नहीं आता, 10 रुपये का सेल आता है, और काफ़ी लंबा जो उसको कंडेंसर पावर देगा। चलिए इसके अंदर देखते हैं कि सेल कैसे डलता है। मैंने अभी तक नहीं डाला। इसको ओपन घुमा के इसको ओपन करेंगे ऐसे, तो ये ओपन हो जाएगा। जैसे कि आपके सामने ओपन हो रहा है, तो यहाँ पे जो सेल डालने का दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप सेल डाल सकते हैं। इसके अंदर एक जो रबर टाइप दिया हुआ है, इसको ओपन करने के लिए कुछ जरूरत पड़ेगी। तो मैं ले रहा हूँ, ये मेरे पास जो पिन है, इसको मैं ऐसे करता हूँ, ऊपर निकालता हूँ। इसके अंदर जो एक है रबर टाइप सिस्टम दिया हुआ है, इसको ऐसे निकालना पड़ेगा। ये बाहर निकाल दिया मैंने, ओके। और अभी जो इसके अंदर मैं सेल डाल देता हूँ। माइनस पॉजिटिव पॉइंट दिए हुए हैं इसके अंदर, पहले चेक करना पड़ेगा। पॉजिटिव पॉइंट इधर, माइनस पॉइंट इधर, अच्छा ओके। ये सेल डल चुका है, और सेल डलने के बाद जो है अब मैं इसको, ये काफ़ी नीचे चला गया इसका कवर, अब इसको मैं ऐसे क्लोज कर देता हूँ।
वायर्ड माइक है, ज़बरदस्त माइक है। और अब मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ। इसको अंदर पैक करके इसको मैंने अभी कर दिया है क्लोज। इसके अंदर दबाना होता है, लेकिन मैंने इसके अंदर दबाना है जो इसको अंदर मिस कर दिया है। अब मेरे को जो सेल निकालने में दिक्कत आएगी, लेकिन जब निकालना होगा तब निकाल लेंगे। बाई मिस्टेकली हो गया ये, क्योंकि सेल के नीचे दबाना होता है ताकि सेल को जब निकालना पड़े बाहर तो जल्दी तरीके से निकल पाए। अब मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ। ये मैंने अभी क्लोज़ कर दिया है और अब मैं इसको ऑन करता हूँ। अब मैंने इसको ऑन कर दिया। अब चेक करते हैं कि आखिर इसकी वॉइस में कितना दम है। इसको मैं चेक करता हूँ। ये हमारा मोबाइल है, मोबाइल के अंदर आपको रिकॉर्डिंग सुनाता हूँ कि इसकी आखिर आवाज़ कैसी है। चलिए दोस्तों, इसके माइक के अंदर मैंने लगाया और अभी चेक करते हैं कि इसकी आवाज़ कैसी है। हेलो हेलो, माइक चेक, माइक चेक, माइक चेक। दोस्तों ये रिकॉर्डिंग हो चुकी है। अभी मैं आपको सुनाता हूँ कि आवाज़ कैसी है इस माइक की, आप सुन लीजिए। माइक चेक। एक बार फिर से सुनाता हूँ। हेलो हेलो, माइक चेक, माइक चेक, माइक चेक। तो ये थी नॉर्मल। और अभी इसका जो स्मार्टफोन मोड पे मैं ऑन करके आपको आवाज़ सुनाता हूँ। स्मार्टफोन मोड मैंने नीचे ऑन कर दिया स्मार्टफोन मोड, और इसमें देखते हैं कि इसमें आवाज़ कैसी आएगी स्मार्टफोन मोड के अंदर। तो स्मार्टफोन मोड ऑन करने के बाद मैं जो इसमें रिकॉर्डिंग फिर से स्टार्ट करता हूँ। हेलो हेलो, माइक चेक, माइक चेक, माइक चेक। हेलो हेलो, माइक चेक, माइक चेक, माइक चेक। तो दोस्तों जैसे कि आपने आवाज़ देखी, आपको आवाज़ कैसी लगी, वॉइस कैसी लगी, इसके आधार पे आप एनालिसिस कर सकते हैं। आवाज़ ठीक है, नॉर्मल आवाज़ है। और इसके बारे में कोई कमेंट हो, कोई क्यूरी हो तो आप हमारी इस वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। आपकी कमेंट का रिप्लाई आपको जरूर दिया जाएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे कुछ लेटेस्ट टेक्निकल इशू के साथ में, टेक्निकल वीडियो के साथ में, अनबॉक्सिंग वीडियो के साथ में। जुड़े रहिएगा, बने रहिएगा।